आज माननीय खासदार कल्याणकडे साहेब यांच्या अध्यक्षते खाली आढावा बैठक पार पडली शहर अध्यक्ष यूसुफ भाई आमचे पीनी प्रभारी सुरेंद्रजी विद्याताई रिजवान भाई आणि सर्व पठाण साहेब एमएम शेख साहेब कमाल फारुकी साहेब आणि सर्व नेते حاضر होते आम्ही आड़ावा घेतलेला आहे आणि काही लोका काली आणि चर्चा केली आता पुढच्या निवडणुकीत कसा काय लाईन ऑफ ऍक्शन असायला पाहिजे पक्षाची याबाबत आम्ही सविस्तर चर्चा केलेली आहे खूप लोकांचे चांगले सजेशन आलेले आहे आणि त्या सजेशन आम्ही रिपोर्ट तयार करून आदरणीय हर्षवर्धन सपकार साहेब यांच्याकडे सादर करणार असं आहे <laughs> की आता नऊ किंवा अकरा तारखेला आरक्षण अकरा कमी महानगरपालिका आम्ही शहर बद्दल बोलणार आहोत आपल्याला की मी शहराचा निरीक्षक आहोत तर ते आरक्षण झाल्यानंतर आम्ही ऍड जाहिरात देऊन पक्षाचे जे जे इच्छुक उमेदवार आहे त्यांचे अर्ज आम्ही घेणार आहोत आणि त्या अर्ज आणि असे पद्धतीने अर्ज आल्यानंतर डिस्ट्रिक्ट पार्लिमेंटरी शहराचा बोर्ड असेल ते स्क्रुटनाईज करेल मग तो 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 ये यादी आम्ही प्रदेशला ला पटू प्रदेश स्टेट पार्लियामेंट्री बोर्ड आहे त्या त्या उमेदवाराबद्दल निर्णय है उम्मीदवार देखिए इसकी यही सारी चीजें जानने के लिए आज हमने मीटिंग ली सब प्रमुख नेताओं से चर्चा की कि हमने आने वाला चुनाव लेकिन ज्यादातर लोगों की हमारी ये इच्छा है कि हमने ये चुनाव को अकेले लड़ना चाहिए ज्यादातर आया लेकिन इसके बारे में जो भी निर्णय है वो हमारी प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष हर्षवर्धन सरकार जी और आ, रमेश चरितला जी लेंगे मतभेद मनभेद नहीं है मतभेद जरूर है और वो होना भी चाहिए घर में हम रहते तो थोड़ा बहुत रहता है और वो मतभेद जो खुद के पर्सनल व्यक्तिगत प्रॉपर्टी के लिए नहीं है पक्ष के विचारों को किस तरह से पहुंचाया जाए पक्ष को किस तरह से मजबूत किया जाए ये वजह से मतभेद मनभेद नहीं है प्रदेश अध्यक्ष सबकार साहब ने प्रेस कॉन्फर घूथ कांग्रेस मे राष्ट्रीय अध्यक्ष तथे जाऊन आए आम की भूमि राहुल गांधी साहब ने शुद्धता दखल गेटली लिया है, राहुल गांधी साहब ने इतने से परिवार से बोलना के राहुल गांधी ने ट्वीट के ले जे अन्याय साहब ने तो इनसे बिल्कुल लेब से की कांग्रेस के लोगों में बहुत इच्छा है, जोश है, हमारे अपेक्षा से भी ज़्यादा लोगों में उत्साह और जोश और ये लड़ेंगे भी नहीं और लड़ेंगे और जीतेंगे भी हम पाठल निर्णय पक्षी तो मुझे प्रश्न के बाहर का प्रश्न है, चा है। ने अब वही आपने बिल्कुल सही कहा आज हमारी ये सुनिए ना अभी वही आज हमारा तय हुआ कि आज हमने यहाँ से आज एक तारीख में आने वाले दस दिन का हम प्रोग्राम हमारे हम निरीक्षक बैठ के और जिला अध्यक्ष प्रमुख नेता से चर्चा करके आने वाले दस दिन में हर ब्लॉक में हमारा पार्टी का कार्यकर्ताओं का मेड़ावा होगा और हमारे वार्ड अध्यक्ष से आगे किस तरह से इलेक्शन में जाए इसके बारे में हम चर्चा करेंगे सर जो पार्टियों जातिवादी पार्टी करते हैं वो एक जगह आपके चुनाव दे रहे हैं और बहुत से सीता पार्टी में आप ही शामिल है

युति की जाए ऐसा हुआ है ऑलरेडी अगर हमारे सब नया के प्रमुख नेता ये तय करते हैं कि हमको इस पार्टी के साथ तो हमारे विचारधारा की हो उसके साथ अलायंस करना है तो जरूर हम करने के लिए फ्लेक्सिबल हम तैयार हो नहीं देखिए अभी हमारी बहुत से पार्टियों से चर्चा चल रही है लेकिन ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि हर चीज आपको तो प्रेस में बताना चाहिए हम जब जब हमारा अलायंस किसी से पक्के तौर पर हो जाएगा तो प्रेस कॉन्फ्रेंस लेके हम सबसे पहले आप ही को बताएंगे

जे काही जे अत्यंत तुमचं बरोबर आहे की काय चिंती प्रभाग रचना झालेली आहे आमच्याकडे तक्रार आलेली आहे नाही आहे होते ना आमचे बाळासाहेब थोरात होते आमचे नेते विजय वडेट्टीवार साहेब होते नाही आमचे स्वभाव होता त्याचे मी जे माहिती काढली त्यांच्याकडे प्रदेश अध्यक्ष आहेत खूप जबाबदारी असते ऑलरेडी त्यांचा एक एक महिना अगोदर कार्यक्रम त्यांचा निश्चित होते काही दुसरीकडे एंगेजमेंट असल्यामुळे नाही गेले असतील ओके धन्यवाद थँक्यू थँक्यू थँक्यू